तो भाई लोग ये है रेनॉल्ट क्विड और उसका टाइमिंग मार्क बताने वाला हूँ मैं। ये टाइमिंग मार्क है इसका। ये डॉट मैंने इंजन घुमा दिया है, चेन का पॉइंट नहीं बता पाऊँगा। ये डॉट यहाँ से और ये डॉट यहाँ पे। और नीचे क्रैन का टाइमिंग। ये क्रैन का टाइमिंग है, ये डॉट नीचे की तरफ रहेगा, ये वाला डॉट। और चाबी का जो कट है ये ऊपर की तरफ रहेगा।